Hello, good morning dear students. You attend the class, you attend your exam, and hopefully that you revised all the topics that you learned in the previous term. Term one is over. We learned the three chapters. First chapter is the inside the system unit. We learn about the CPU. हमने CPU के बारे में सीखा. CPU के अंदर क्या क्या होता है, किस तरह से होता है, management कैसे होता है. Learn all the things about that. Then second chapter is the browsing the internet. We also learn that browsing the internet, how can we use the internet, which are the types of internet, what is the web browser, website, hyperlinks, and all the things. Two chapters are asked in the half yearly exam also. Third chapter we learn that desktop management. Firstly we learn about the taskbar. What is the taskbar? Where the places of taskbar. Taskbar ko hum move kar sakte hai. We can lock also, we can hide also. Then we can see the date and time, notification area, start button. Then we also do the changing the wallpaper, changing the screen saver. We also do all the things, and I just thinking that all of the students are doing practical also. I just think that you will be do the practical also. Now we are going to learn the fourth chapter, that named is the formatting text in the OpenOffice Writer. Okay, chapter name is the OpenOffice Writer, right? So in the previous year you already learned the this one. What is the OpenOffice Writer? हम OpenOffice Writer का कैसे use करते थे, किसके लिए use करते थे, वो सब कुछ हमने सीख लिया था last year. Even some of the topics are also revised again. कुछ जो topics हमने previous year में जो सीखे थे वो वापस से यहाँ पे revise भी हो रहे हैं. तो वो एक अच्छी बात है कि आपका revision भी हो जाएगा, और जो नए students हैं उनके लिए भी advance है कि जो उन्होंने last year नहीं सीखा था वो इस साल सीखेंगे. Okay, so for the practical, first of all students have to compulsory download the OpenOffice Writer. इसको डाउनलोड करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, जस्ट टाइप OpenOffice Writer इन योर ब्राउजर एंड इजिली यू कैन फाउंड द लिंक टू डाउनलोड. ओके, सो द सिंबल यू कैन सी हियर ऑन द स्क्रीन ऑन द बॉटम, OpenOffice 4.1.7. The versions will be different whenever you are downloading in your mobile phone, in your laptop. So how to open it? First of all, double click or enter, click enter, and the screen will be open. This is the OpenOffice 4.1. Main name is the OpenOffice 4.1. OpenOffice में सिर्फ OpenOffice Writer नहीं आता, बहुत कुछ आता है. उसमें से हम OpenOffice Writer सीख रहे हैं अभी. नेक्स्ट चैप्टर जो होगा उससे एडवांस होगा, कुछ ज्यादा आएगा उसमें. सो दिस इज द OpenOffice Writer, OpenOffice 4. फर्स्ट इज द राइटर, मीन्स अ टेक्स्ट डॉक्यूमेंट. राइटर का मतलब क्या होता है? इफ यू वांट टू राइट द पैराग्राफ्स, इफ यू वांट टू राइट द सम ऑफ द टेक्स्ट. आप देखते हो कि जब आपको कुछ डॉक्यूमेंट मिलता है उसमें हेडिंग होता है, नीचे पैराग्राफ्स होता है, लाइक दैट. तो अगर आपको उस तरह से कुछ बनाना हो तो आप टेक्स्ट डॉक्यूमेंट का यूज करोगे. सेकेंडली स्प्रेडशीट, अगर आपको कैलकुलेशन करनी हो तो उसके लिए हम यूज करते हैं स्प्रेडशीट्स. प्रेजेंटेशन फॉर प्रेजेंट योर डॉक्यूमेंट्स, आपको अपना कुछ अच्छा दिखाना हो, दैट विल बी यूज इन योर फ्यूचर. जब आप बड़े हो जाओगे तब OpenOffice Writer इम्प्रेस जो होगा, प्रेजेंटेशन जो होगा, वो आपके यूज में आएगा. आपको सीखना अभी ही है लेकिन वो यूज में तब आएगा, और तब आपको पता चलेगा हाउ इट विल बी वर्क्स एंड हाउ इट विल बी सो मच यूजफुल फॉर यू. So first, this is the text document. I am clicking on that, and you can see the screen here. It's a look like a same open of Microsoft Windows Writer. जो Word document होता है वो same उसकी तरह ही होता है. बहुत सारे जो उसके features हैं दोनों के same ही हैं, लेकिन कुछ कुछ जो features होते हैं वो OpenOffice Writer में advanced होते हैं. जैसे कि गैलरी, हमने लास्ट ईयर यही सीखा था. मैन हमारा कॉन्सेप्ट वही पे ही था. ये रही हमारी गैलरी. गैलरी में क्या होगा कि इस तरह के सिंबल जो होते हैं, कलरिंग सिंबल्स, यू कैन ऐड दैट, बट इन द वर्ल्ड यू कैन नॉट बी ऐड दैट लाइक दिस. दैट विल बी अ बाय डिफॉल्ट इन द वाइट कलर और द ब्लैक कलर. इट विल बी नॉट अवेलेबल इन द कलरफुल.
Okay, so these are the simple, what is the use of the tabs are, what is this? This is the bullets. These are the alignment of the text like that. Now, first thing is that find and replace. Simply, अभी हम तो छोटा सा ही paragraph बनाएंगे. सबसे पहले मैं paragraph बना रही हूँ. I'm just increase the size. Here you can see that you can change the type of text. And here you can increase the size of the text. I'm taking the 24 and writing that. If you want to do the bold, so you have to click on that, or shortcut key is the control plus B. Control and B will be pressed together. So writing that Podar International School. Himmat na kar. ओके आप देख सकते हैं कि वो थोड़ा साइड में है तो उसका अलाइनमेंट हम चेंज करके उसके सेंटर में ला सकते हैं. सो दिस आर द अलाइनमेंट, लेफ्ट अलाइनमेंट, सेंटर, राइट अलाइनमेंट एंड जस्टिफाई. सो आई एम डूइंग द सेंटर, सो यू कैन सी दैट इट विल केम्स इनटू द सेंटर. ओके नाउ आई वांट टू डू द लेफ्ट अलाइनमेंट अगेन, डिक्रीज द साइज 22 एंड जस्ट रिमूव द बोल्ड. सो यू कैन ऑल्सो डू द अंडरलाइन. Select it. There will be also available the U, or you can do that Control plus U. So underline will be gained. Now writing the Podar International School. Remove the bold. You have to just look at मैं क्या लिख रही हूँ, मुझे पता है मैंने क्या लिखा है. आप अपने आप से सजेस्ट करोगे तो अच्छा नहीं होगा. Branches all over India. Podar International School. Himmat Nagar. Podar International School, Himmat Nagar has 7 grades. That's it. I'm writing just this one and one sentence more. That Podar International School is an English medium school. मैंने सिर्फ ऐसे ही लिखा है. आप अपना कोई पैराग्राफ भी ले सकते हो, आप अपने बुक का भी पैराग्राफ लिख के प्रैक्टिकली उसको ट्राई कर सकते हो. इंग्लिश मीडियम स्कूल. ओके सो आई नो दैट सम ऑफ द स्टूडेंट्स आर थिंकिंग दैट मैम आर राइटिंग द रॉन्ग स्पेलिंग्स, राइट? आई नो दैट एवरी स्टूडेंट्स हैव दैट माइंड. वेन एवर आई एम राइटिंग बाई मिस्टेक, वेन एवर आई क्लिक M in place of N, I also think that, oh my God, I'm writing the wrong. But I'm writing wrong by myself. मुझे पता है मुझे यहाँ पे wrong ही लिखना था. So for the first topic, I'm writing the some words, some spellings wrong. मैंने कुछ spelling wrong लिखे हैं. Why? Just because I want to replace them. In the previous year, you also learned this find and replace. Okay, so what is the find and replace? Find, you know what is the meaning of find. Find का मतलब होता है ढूंढना, उसको ढूंढना है. And replace मतलब कि उसको replace करना किसी और के साथ. जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने लिखा है Podar International School, not a national. मैंने यहाँ पे national नहीं लिखा, यहाँ पे मैंने लिखा है national, right? So आपको क्या करना है उसके लिए, for example ये तो मेरा, मैंने छोटा सा paragraph लिया है तो आप फटाफट से ढूंढ के उसको replace कर सकते हो.
मैं अगर आपको 3 और 4 पेजेस के कुछ दू, फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको 3 और 4 पेजेस दिए हैं, उसमें है आपको गलतियां ढूंढनी है, स्पेलिंग मिस्टेक ढूंढनी है, और मैंने बोला कि सिर्फ एक ही वर्ड में मिस्टेक है, तो आपको फर्स्ट पैराग्राफ में ही मिल गया, बट सारे पैराग्राफ में वो सेम रिपीट हो रहा, उसके लिए आप क्या करोगे? तो उसके लिए आपको एक-एक ढूंढने की जरूरत नहीं होगी, आपको पता है कि कहाँ पे गलती है, तो आप उसके लिए यूज करोगे फाइंड एंड द रिप्लेस। फाइंड एंड द रिप्लेस मीनिंग ही पता चल जाता है नाम से ही, फाइंड एंड रिप्लेस, उसको ढूंढो और उसको रिप्लेस करो, गलत को ढूंढो और उसको रिप्लेस करो। सो फॉर द फाइंड एंड रिप्लेस देर विल बी अ वन सिंबॉल दिस टाइप ऑफ वेन एवर यू गोज दैट रिटर्न दैट फाइंड एंड रिप्लेस ऑल्सो रिटर्न द शॉर्टकट की वेन एवर यू क्लिक ऑन दैट सर्च फॉर। आपको किसके लिए सर्च करना है, जैसे कि यहाँ पे इंटरनेशनल आपको दिखाई दे रहा है, मैं इसको डायरेक्टली कॉपी कॉपी कर रही हूँ। अब मैं लिख रही हूँ इंटरनेशनल इन प्लेस ऑफ द, पहले अगर आपको सिर्फ सर्च करना है तो मैं आपको यहाँ पे सर्चिंग करके दिखाती हूँ। फॉर सर्च फॉर, अगर आप फाइंड करना चाहते हो, फर्स्ट आप यहाँ पे देख रहे हो वो थोड़ा हाईलाइट करके आपको दिखा रहा है, फाइंड फाइंड फाइंड, आपको पता चल गया ये 4 रंग है, या फिर आप फाइंड ऑल करोगे तो वो सारे आपको दिखाई देगा कि कहाँ कहाँ आपने गलत लिखा हुआ है, राइट? अभी आपको रिप्लेस करना है तो आप क्या करोगे, उसको रिप्लेस भी कर सकते हो, जैसे कि फर्स्ट आपने किया रिप्लेस, किस कोई एक रिप्लेस हो जाएगा, रिप्लेस ओके, सो आई एम सर्चिंग दैट रिप्लेस ऑल सर्च कीज रिप्लेस्ड 4 आइटम्स, मतलब सर्च की कितने रिप्लेस हुई, 4 रिप्लेस्ड हो गई। फर्स्ट क्योंकि मैंने पहले सर्च किया था तो जो हेडिंग है उसमें पहले एक बार रिप्लेस हो गया, अब दूसरे 4 बार जो गलत लिखा था पैराग्राफ में अब वो रिप्लेस हुआ। व्हेनेवर यू क्लिक ओके क्लोज देन यू कैन सी दैट ऑल स्पेलिंग्स आर चेंज्ड एंड इट विल बी रिटर्न द राइट स्पेलिंग, उसमें राइट स्पेलिंग आ गए। तो आपका टास्क ही यही है, आपके पेज नंबर 34 में एक पैराग्राफ आपको दिया हुआ है, पेज नंबर 34 यहाँ ऊपर आपको एक पैराग्राफ दिया हुआ है, ये पैराग्राफ आपको परफॉर्म करना है, आपको ये पैराग्राफ पूरा ओपन ऑफिस राइटर में लिखना है, लिख के उसमें आपको मिस्टेक क्या है वो आपको ढूंढनी है, जैसे यहाँ पे मिस्टेक दी हुई है कि क्या मिस्टेक है, राइट? मिस्टेक को ढूंढो, उसको फाइंड एंड रिप्लेस करो, हो रहा है ओके, अगर नहीं हो रहा है तो आप मुझे बताओगे कि मैम मेरा नहीं हो रहा है, राइट? सो हियर आई एम गोइंग टू एंड माय वीडियो, होपफुली दैट यू विल बी डू द प्रैक्टिकल एंड एंजॉय द लॉट। हैव अ गुड डे, बाय एवरीवन।